हेलो दोस्तों, वेलकम टू माय चैनल जेएस टेक्निकल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज मैं आपको बताने वाला हूँ दोस्तों कि वॉलपुल की मशीन की करने वाला हूँ मैं आज अनबॉक्सिंग 9 kg की मशीन के बारे में आपको बताने वाला हूँ दोस्तों। इसके कुछ फीचर के बारे में आपको बताऊंगा दोस्तों, और इसकी कुछ क्वालिटी के बारे में आपको बताऊंगा, और इसकी मशीन के बारे में मैं आपको बताऊंगा कि इसकी जो प्लास्टिक है वो कैसी है, और इसके यूज़ के बारे में बताऊंगा कैसे हमें ये मशीन है जो कैसे यूज़ करनी है दोस्तों। और वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आपको ये बताऊंगा कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक जरूर कीजिए, ताकि मैं और अच्छी अच्छी वीडियो लेके आता रहूँ दोस्तों। सबसे पहले हम करेंगे वॉशिंग मशीन वॉलपुल की वॉशिंग मशीन की अनबॉक्सिंग, और आपको बताएंगे कि कैसे हमें इसे यूज़ करना है दोस्तों। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं वीडियो को। ये देखिए दोस्तों, अभी मैं वॉलपुल की जो वॉशिंग मशीन है उसकी अनबॉक्सिंग करने जा रहा हूँ दोस्तों। ये 9 kg की वॉलपुल की मशीन है दोस्तों, इसकी मैं अनबॉक्सिंग आपके सामने करने जा रहा हूँ। ये देखिए दोस्तों, इसका जो बॉक्स है उसको अभी फ़िलहाल हम निकाल लेते हैं। दैन उसके बाद हम उसके अंदर हमारी जो 9 kg की मशीन है, इसमें बॉक्स में थोड़ी दिक्कत हो रही है दोस्तों, 1 सेकेंड। ये देखिए दोस्तों, जो बॉक्स है वो मैंने निकाल दिया है, और इसके अंदर जो हमारी 9 kg की वॉलपुल की मशीन है, इसके अंदर बॉक्स है कुछ। ये देखिए दोस्तों, हमारी जो वॉलपुल की 9 kg की मशीन है, ये देखिए दोस्तों, हमारे पास जो हमारी वॉलपुल की मशीन है वो हमारे पास आ गई है दोस्तों। और इसमें कुछ कवर लगे हुए हैं, जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं ये, और इसमें कुछ फीचर दिए हुए हैं। ये देखिए दोस्तों, इसका जो ये कवर है और इसमें 2 ढक्कन दिए हुए हैं। ये देखिए दोस्तों, इसमें जो 4 बटन दिए गए हैं दोस्तों, जैसे कि आप देख सकते हैं। अभी इसको मैं प्ले करके आपको दिखाऊंगा। इसमें ये देखिए दोस्तों, नीचे जो एक पाइप दी गई है और इसमें एक पाइप एक्स्ट्रा दी हुई है, और इसके ढक्कन के अंदर हम देखेंगे क्या क्या है जो वॉशिंग मशीन के अंदर। ये देखिए, हमें इसमें एक सर्फ एरियल का जो पाउच मिलता है, जो इस मशीन में हम यूज़ कर सकते हैं। ये इसके अंदर हम रख देते हैं दोस्तों, और ये हमारा जो एक कवर हमें मिल जाता है इसके साथ ही। इसकी जो प्लास्टिक है दोस्तों, ये बहुत ही बेस्ट क्वालिटी की है, अच्छी क्वालिटी की प्लास्टिक दी हुई है। और ये देखिए दोस्तों, इसमें 5 ईयर की जो वारंटी है वो हमें दी गई है। और यहाँ पे कपड़े सुखाए जाते हैं दोस्तों। और जो ये वाला कवर है, इसमें कपड़े धोने के लिए डाले जाते हैं। अभी मैं आपको प्ले करके दिखाऊंगा। और ये जो पाइप है दोस्तों, इसमें ये पाइप दी गई है, इसको हम यहाँ पे लगा सकते हैं। ये पानी डालने के लिए पाइप दी गई है, जो यहाँ से हम पानी डाल सकते हैं। अगर हमारी मशीन चल रही है, यहाँ से हम पानी डाल सकते हैं। और जो अगर पानी निकालना है तो इस पाइप से हम पानी भी निकाल सकते हैं दोस्तों। ये जो हमारी पाइप दी गई है, जैसे कि आप देख सकते हैं। अभी मैं आपको प्ले करके दिखाऊंगा कि कैसे ये मशीन जो है वो कैसे चलती है। चलिए दोस्तों, आपको मैं बताता हूँ कि कैसे मशीन चलती है दोस्तों। इसको अभी आपको चला के दिखाता हूँ। चलिए दोस्तों, इसमें 4 बटन दिए गए दोस्तों। ये जो हमारा फर्स्ट बटन है, ये देखिए, जैसे कि आप देख सकते हैं स्क्रीन के ऊपर, ये नॉर्मल दिया गया है। इसमें जब हमारे नॉर्मल कपड़े हो, ये नॉर्मल प्लस दिया गया है। कोई हैवी कपड़े हो हमारे, जैसे कोई स्वेटर वगैरह हो गई, इसमें कोई हमारी बेडशीट कंबल वगैरह हो गए, हार्ड वाटर वॉश के लिए हम यहाँ इनको यूज़ कर सकते हैं। और इसमें जो हमारे हल्के कपड़े होते हैं उनको इस फीचर पे हम यूज़ कर सकते हैं। और यहाँ पे हमारा टाइमर दिया गया है, 5 मिनट का टाइमर, 10 मिनट। उसके बाद जो भी हमारा जितना टाइम हम लगा सकते हैं, जैसे कि आप देख सकते हैं, 5 मिनट, 15 मिनट, 10 मिनट। ये देखिए दोस्तों, 25 मिनट, 20। अभी आपको प्ले करके दिखाऊंगा। यहाँ पे देखिए, जब हम कपड़े वॉश कर रहे होते हैं तो इस फीचर पे हमें यहाँ पे क्लिक करके रखना है। ये जो बटन है यहाँ पे रखना है, और उसके बाद जब हमें पानी निकालना हो तो इसको यहाँ पे कर सकते हैं।
ड्रेन पे हमें करने के बाद हमारा जो मशीन के अंदर पानी वो सारा निकल जाएगा। और ये टर्बो मोड है, इसमें जब कपड़े सुखाने हो तो उसमें हम 3 मिनट और 10 मिनट का टाइमर जो है वो लगा सकते हैं दोस्तों। यहाँ पे कपड़े सूखने के लिए जब हम डालते हैं इसमें तो उसके लिए ये बटन यूज़ किया जाता है। मैं आपको अभी प्ले करके दिखाऊंगा। अभी मैं आपको दिखाऊंगा कैसे चलती है हमारी मशीन। इसको रखेंगे साइड में। ये देखिए, इसको हम निकाल देते हैं। ये देखिए दोस्तों, देख ये हमारी मशीन है वो चल रही है। इसमें हम कपड़े धो सकते हैं। यहाँ पे मैंने 5 मिनट का जो टाइमर है वो सेट कर दिया है। और इसमें हम कपड़े सुखा सकते हैं। ये हमारा कपड़े, ये देखिए दोस्तों, ये जो हमारा चल रहा है। देखिए दोस्तों, चलिए दोस्तों, ये इसमें 5 ईयर की जो वारंटी दी गई है दोस्तों, जैसे कि आप स्क्रीन पे देख सकते हैं। और जो हमारी मशीन है वो 9 kg की है। ये देखिए दोस्तों, 9 kg यहाँ पे दिया हुआ है। और इसमें हार्ड वाटर वॉश का जो फीचर है, ऑटो रिस्टार्ट है। ये जो मशीन है वो ऑटो रिस्टार्ट है। और इसमें बजर भी दिया गया दोस्तों। ये रही हमारी जो वर्लपूल की 9 kg की मशीन। अगर वीडियो आपको अच्छा लगा दोस्तों तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक कीजिए, ताकि और अच्छी अनबॉक्सिंग और अच्छी मैं आपके लिए नॉलेज लेके आता रहूँ दोस्तों। एक चीज़ आपको और बतानी दोस्तों, इसके नीचे जो 4 व्हील दिए गए हैं दोस्तों, जैसे कि आप स्क्रीन में देख सकते हैं। जो इस मशीन को आगे पीछे करने के लिए आसानी मिलती है दोस्तों। ये देखिए दोस्तों, मैं जो मशीन को आगे कर रहा हूँ, मशीन को आगे पीछे करने के लिए कोई भी दिक्कत नहीं होती दोस्तों। हमें अगर मशीन को आगे पीछे करना है तो उसके लिए यहाँ पे एक पकड़ने के लिए जगह भी दी गई है दोस्तों। ये देखिए, जैसे कि आप देख सकते हैं स्क्रीन में, यहाँ पे एक हैंडल दिया गया है। इससे हम मशीन को आगे पीछे कर सकते हैं। और नीचे 4 टायर दिए गए हैं दोस्तों। इस साइड में जो 2 टायर जो बड़े टायर हैं, और यहाँ पे 2 छोटे टायर दिए गए हैं जो मशीन के नीचे हैं बिल्कुल। जैसे कि आप देख सकते हैं, छोटे छोटे टायर दिए गए हैं। और वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए दोस्तों। और वीडियो की अनबॉक्सिंग में अगर वीडियो आपको अच्छा लगा तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक कीजिए। थैंक यू दोस्तों, धन्यवाद।